अस्सलाम वालेकुम गाइस, आप सब खैरियत से होंगे। आज हम बनाने लगे हैं पिज़्ज़ा, जिसमें हम 1 टीस्पून ऑफ शुगर ऐड करेंगे, 1.5 कप ऑफ फ्लोर, 1 टीस्पून ऑफ ईस्ट, 1 टीस्पून ऑफ सॉल्ट एंड 1 4 टीस्पून ऑफ बेकिंग पाउडर। और इन सब चीज़ों को ऐड करने के बाद अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। और इसके बाद 1 टेबलस्पून ऑफ ऑयल ऐड करेंगे और 1 टेबलस्पून ऑफ मिल्क, और फिर हस्बे ज़रूरत पानी डाल के इसको अच्छी तरह से गूंद लेना है। अच्छी तरह से गूंदने के बाद हम इसमें ऑयल लगा के ग्रीसी कर लेंगे और उस डो को थोड़ी देर के लिए 1 घंटे के लिए रख देंगे। इसी दौरान हम एक पैन लेंगे, इस पैन में हम डालेंगे ऑयल और उस ऑयल में चिकन की क्यूब्स जो किए हुए हैं वो ऐड कर देंगे। और तब तक हम इसको फ्राई करेंगे जब तक कि इसका कलर चेंज नहीं हो जाएगा। अब इसमें हम ऐड करेंगे 1 टीस्पून ऑफ सॉल्ट, 1 टीस्पून ऑफ रेड चिली पाउडर, 1 टीस्पून ऑफ रेड चिली फ्लेक्स, और इसके बाद इन सबको मिक्स कर लेंगे। अब इसमें हम 1/4 टीस्पून ऑफ ऑरिगेनो पाउडर यूज़ करेंगे और अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। अब इसमें हम ऐड करेंगे 1 टेबलस्पून ऑफ गार्लिक पेस्ट और अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। फिर इसके बाद हम इसको ठंडा होने रख देंगे। अब डो को पिज़्ज़ा पैन में स्प्रेड कर लेंगे अच्छी तरह से। और फोर्क की मदद से इसमें सुराख करेंगे। अब इस डो को तवे पे अच्छी तरह से पकाएंगे दोनों साइड से। फिर इसके बाद इसकी टॉपिंग करेंगे पिज़्ज़ा सॉस से। चेडर चीज़ ऐड करेंगे इसमें। फिर इसके बाद चिकन डालेंगे। और उसके बाद फिर मशरूम्स डालेंगे और कैप्सिकम्स भी।
कैप्सिकम डालने के बाद फिर मोज़रेला चीज़ की टॉपिंग करेंगे। और फिर ऑलिव्स डालेंगे। और इसमें टमाटोज डालेंगे। टमाटोज के बाद फिर इसमें कैप्सिकम्स डालेंगे और थोड़ी सी चिली फ्लेक्स डालेंगे। अब हम पिज़्ज़े को 5 मिनट्स के लिए बेक करेंगे। मज़ेदार पिज़्ज़ा अब रेडी है। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी है तो आप लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक यू। अल्लाह हाफ़िज़।